गाइस तो आज काम करने वाले R15M। ये बाइक आ चुका है गाइस फालाकाटा से। तो अभी हम लोग इस बाइक का बहुत ज़्यादा काम करने वाले हैं। चेंज पॉकेट चेंज होगा, ऑलमोस्ट सारा कुछ चेकआउट करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को नॉइस सुनाएंगे। साउंड देख के तो पता चली गया रॉकर का साउंड आ चुका है। उसको अभी सारा कुछ खोल के आप लोगों को सबसे पहले नॉइस का काम दिखाएंगे। एक्चुअल में इसमें प्रॉब्लम हुआ क्या, तो ज़्यादा खर्चा आएगा नहीं, क्योंकि ऐसे में बाइक देखो थोड़ा सा बढ़िया साउंड है, लेकिन रॉकर का ही साउंड था। तो रॉकर का ज़्यादा कुछ भी डैमेज नहीं हुआ, सिर्फ 2 नट खराब हो चुका था। रॉकर एडजस्टेबल नट दोनों खराब हो चुका था, मतलब बार बार टाइट ढीला करने से प्रॉब्लम आ गया था। तो जिस भाई ने काम किया था, मेरे को लग रहा है चेंज नहीं किया, तो हम लोग नट को डायरेक्टली चेंज कर दिए और रॉकर को एकदम सही से बैठा भी दिए। ठीक है, तो देख सकते हो ये दोनों नट खराब था गाइस। नाट है छोटा सा, लेकिन इसके वजह से लग रहा था ऐसा इंजन का नॉइज़ आ चुका है, मतलब इंजन का कुछ ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम ही हो गया। तो हम लोगों का पास था VVA रॉकर, उससे खोल के लगा दिए। ऐसा बात नहीं है जो खरीद के लगा दिए। और एक इम्पॉर्टेंट बात, कभी भी रॉकर वगैरह अगर सही से बैठाना है ना, तो बाइक को ट्रॉप में रख के करना है गाइस, ठीक है। नहीं तो काम बढ़िया नहीं होगा, माइलेज भी गिर जाएगा, पिकअप भी ड्रॉप हो जाएगा और स्टार्ट भी बंद हो जाएगा। तो फाइनली हो चुका है कंप्लीट। तो बाइक अभी इसका नॉइस सुनाएंगे आप लोगों को। तो सबसे पहले काम दिखा देता है। इसका ब्रेक ऑयल चेंज हो गया, ऑलमोस्ट सारा काम हो गया सर्विस का जितना भी था। चेंज पॉकेट भी चेंज हो गए, टोटल बॉडी क्लीन, एयर फिल्टर क्लीन, एक्सीलरेटर केबल में ऑयल वगैरह जितना भी सर्विसिंग का प्रोसेस रहता है सारा कुछ कर दिए। अभी नॉइस सुनाएंगे। बिल्कुल साउंड खत्म हो चुका है। ऐसा छोटा छोटा साउंड ना जब बाइक चलने के टाइम पे होता है ना, तो बाइक चलाने में मज़ा ही नहीं आता है, ठीक है। तो गाइस काम हो चुका है बिल्कुल कंप्लीट। अभी कस्टमर को बाइक डिलीवरी कर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।